हर बार बोलना ही ताकत नहीं होती। कभी कभी चुप रह जाना सबसे बड़ी समझदारी होती है। मौन वो जगह है जहां इंसान लड़ना छोड़ देता है और समझना शुरू करता है। कुछ बातें शब्दों में कही जाएं तो बिगड़ जाती हैं, इसलिए जिंदगी उन्हें मौन में ही सुलझा सकती है। जो मौन को समझ गया वो जिंदगी के सबसे कठिन सवालों के जवाब पा गया।